मैं हूँ पाकिस्तानी ट्रैक्टर और है कोई जो मुझसे मुकाबला कर सके। बाप तो बाप रहेगा, बाप तो बाप रहेगा, बाप तो। अच्छा तो चलो आज देख ही लेते हैं किसमें है कितना दम। हाँ चलो आज देख ही लेते हैं, डरता कौन है। अच्छा तो मेरी कंपनी पाकिस्तान की है तो पाकिस्तान वाले कमेंट करके इन्हें इनकी औकात दिखा दो। वो अच्छा बेटे मेरी कंपनी इंडिया की है तो इंडिया वाले लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो वरना आज मेरी बेइज्जती हो जाएगी। वो तो आज तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मेरा इंजन 3500 सीसी का होता है जो कि 185 bhp की पावर देता है और तेरा बोला था ना बेटे बाप से पंगा नहीं, मेरा इंजन 5880 सीसी का होता है जो कि 550 bhp की पावर देता है। अच्छा बेटे मेरी प्राइस होती है 18 से 20 लाख रुपए और तेरी बेटे मेरी प्राइस तो इतना है जितने में तेरा पूरा पाकिस्तान आ जाएगा। वैसे मेरी प्राइस है 40 से 50 लाख रुपए। वैसे गाइस आपको इन दोनों में से क्या पसंद है सब्सक्राइब करके कमेंट में बताओ।